मुझे ना पता। बता। अरे बाबा लबड़झंडिस, मेरे काम का ऐसा नाश हुआ पड़ा है, मैं जहाँ भी जॉब के लिए जाता हूँ ना, धक्के मार के निकाल देते हैं मुझे। तेरे काम पे उतारा करना पड़ेगा, ऐसा उतारा कर दूंगा अंबानी और तेरे में 19-20 रुपए का फर्क रह जाएगा, लेकिन कुछ जरूरत का सामान लगेगा। कोई दिक्कत नहीं है बाबा, सामान तो मैं ले आऊंगा, बताओ। सामान में ही तो ज्यादा मुनाफा है, उसे ही ये खुद लाने की कह रहा है। देखो कैसे ढूंढेगा। लिख, चील का मुंह छना हुआ। और लिख 250 ग्राम चने की दाल, ये तो मिल जाएगी, काले रंग की। और लिख बकरे का सींग, ये भी मिल जाएगा। तीसरा नहीं, ये कहाँ मिलेगा। और लिख काला बाल। काला बाल तो अपना ही दे दूंगा मैं। 120 साल की बुढ़िया का। क्या बदतमीजी है, यही क्या सामान बताए जा रहे हो, कहाँ मिलेगा ये? मेरे पास 25,000 रुपए का। बाबा लबड़झंडिस, मेरे काम का उतारा कर रहा है, मेरी जेब का उतारा कर रहा है, ऐसा सामान बता रहा है जो कहीं मिलेगा। ना फंसा। जा किसी और को लेके आ।